अगला सवाल कहता है फ्लैग इज माउंटेड ऑन ए कार। अब ये कार जो है जी वो किधर जा रही है, नॉर्थ जा रही है 20 मीटर पर सेकेंड से। ये है वेलोसिटी ऑफ कार। स्ट्रॉन्ग winds आर ब्लोइंग ड्यू ईस्ट विद वेलोसिटी ऑफ 20 किलोमीटर पर आवर, 20 किलोमीटर पर। तो ये विंड वेलोसिटी है, वेलोसिटी ऑफ विंड। द फ्लैग विल पॉइंट इन डायरेक्शन। देखिए फ्लैग हमेशा रिलेटिव वेलोसिटी ऑफ विंड विद रिस्पेक्ट टू कार या फ्लैग की डायरेक्शन में पॉइंट करता है। तो आपको निकालना पड़ेगा वेलोसिटी ऑफ विंड विद रिस्पेक्ट टू फ्लैग। अब फ्लैग की वेलोसिटी क्या होगी, वही होगी जो कार की होगी। ठीक है, तो इस दिशा में आप खुद भी सोचिएगा, हमेशा जो फ्लैग की फ्लटरिंग होती है, ठीक है, वो किधर होती है, वो होती है रिलेटिव वेलोसिटी ऑफ विंड विद रिस्पेक्ट टू फ्लैग के डायरेक्शन में। तो वेलोसिटी ऑफ विंड विद रिस्पेक्ट टू फ्लैग अगर आप निकालेंगे तो फ्लैग की वेलोसिटी तो कार की वेलोसिटी ही है, तो इसमें हमें क्या ऐड करना पड़ेगा, माइनस ऑफ वेलोसिटी ऑफ फ्लैग। तो ये 20-20 ऐड होंगे तो जो वेलोसिटी आएगी वो इधर की तरफ आएगी, ये आएगी रिलेटिव वेलोसिटी। और डेफिनेटली ये जो आंसर है ये क्या है, ये साउथ ईस्ट है जी। तो साउथ ईस्ट आपका सही आंसर होगा। तो आप ध्यान रखिए, हमेशा फ्लटरिंग ऑफ फ्लैग होती है in the direction of relative velocity of wind with respect to flag or the vehicle on which flag is being mounted actually.